और आज का सफ़र रहेगा जनरल बॉगी से। आइए चलते हैं, देखते हैं सफ़र। बालासोर को पहुँच गए हम लोग। यहाँ 1 घंटे लेट है ट्रेन। इरादा है इसी से सफ़र करने का। देखते हैं कितने देर और हिम्मत मेरी नहीं रहती है। रात के 10 बज चुके हैं और अभी तक हम उड़ीसा में ही हैं, बंगाल में अभी पहुंचे नहीं हैं। आप देख सकते हैं कैसी है। देखिए लोग जो है निराश नहीं हैं। बहुत हिम्मत की बात है कि लग रहा है जैसे कोई सेकेंड वर्ल्ड वॉर से युद्ध कर ब्रिटिश आर्मी या जर्मन आर्मी वापस आ रही हो ट्रेन में, और इस तरह का माहौल है। देखिए सोच सकते हैं कि 2023 में इस तरह की सुविधा है, इस तरह की लाइफ हम जी रहे हैं, जहाँ लोग करोड़ों रुपए की गाड़ी में घूमते हैं, जहाँ हर घर में एसी है, फ्रिज है, गैस है, कपड़े धोने की वॉशिंग मशीन है। उस देश में जो काम करने वाला युवा है, जो सबसे ज़्यादा मजदूरी करता है, वो अपना सफ़र कैसे गुजार रहा है। ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, इसको फील करने की ज़रूरत है। आई एम ऑल्सो वन ऑफ द पार्ट ऑफ दैट लाइफ। देखिए साहब, टिकट का पैसा दिया है हमने, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप हमें जिस तरह चाहें उस तरह ले जा सकते हैं। आप बॉगी बढ़ाइए, कोई सुविधा दीजिए। अनारक्षित जनरल क्लास है, अनारक्षित बॉडी है, मतलब आरक्षण के बिना इस बॉगी में आप सफ़र कर सकते हैं। मगर इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप टिकट पे टिकट काट दें और लोग इस तरह से जाएं। आप बॉगी बढ़ाइए, आप चेयर कार्ड लगा दीजिए इसमें। आपको मालूम है कि क्राउड कैसा है। आप तो यूँ भी सामान आजकल लोग कम लेकर जाते हैं, आजकल तो एक पिट्ठू बैग रखते हैं। तो दिस इज़ माई रिक्वेस्ट टू द रेलवे मिनिस्टर, प्लीज़, दिस इज़ नॉट अ फर्स्ट टाइम, आई एम सफरिंग लाइक दिस। बट मेरे पास पैसा नहीं है कि मैं हवाई जहाज़ से उड़ सकूँ, क्योंकि हवाई जहाज़ का टिकट भी कोविड के बाद कोई सस्ता नहीं हुआ है। कोविड से पहले तो सस्ता था, तो हवाई जहाज़ पे उड़ जाते थे हम, लेकिन अब तो ट्रेन में चलना ही पड़ेगा। अगर 10 सफ़र करते हैं तो 5 सफ़र हो सकता है इस तरह का ही करना पड़े। तो प्लीज़ लुक इनटू द मैटर। 65% वैसे युवाओं के लिए देखिए जो अपने रोज़गार के लिए लड़ रहा है। सरकारी नौकरी नहीं मांग रहा आपसे, ये काम करने जाता है और ये काम करके घर लौटना चाहता है। दिवाली, दशहरा, होली या ये त्यौहार ना भी हों,
शादी ब्याह या ना भी हो ये सब, तो साल में कुछ दिन छुट्टी मनाने वो अपने घर आना चाहता है, अपने गांव आना चाहता है। तो क्या इस तरीके से आएगा? जस्ट थिंक ओवर इट। आपने AC, 2AC, 3AC, फर्स्ट क्लास और क्या क्या तेजस और क्या क्या बुलेट ट्रेन और किस तरह की ट्रेन की बात की है, लेकिन जो बुनियादी चीज़ है जिसको लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए भी तो आप कुछ सोचिए। आप इसमें चेयर कार्स लगा दीजिए, ट्रेनें बढ़ा दीजिए। हाँ, सबसे ज़्यादा लोग सफ़र करते हैं बिहार के लिए। पूरा भारत चलता है, आप पूरा एक लोकल वोकल बनाना चाहते हैं, आप सब कुछ करना चाहते हैं। देखिए क्या कसूर है। एक से एक सलमान खान, शाहरुख खान, अजय देवगन, रणबीर कपूर सब हैं इसमें। क्या फैशन में देखिए, जो रियल हीरोज़ हैं, रियल हीरोज़ इसमें सफ़र करते हैं। तो इस तरह के हीरोज़ नहीं है जो फिल्मी हीरोज़ हों, पर्दे पे काम करते हों। कितनों का घर बनाया होगा इन लोगों ने। कई चीज़ें ऐसी बनाई होंगी जो एक्सपोर्ट हुई होंगी, जिससे फॉरेन करेंसी आई होगी। कई शहर बनाने में इनका हाथ है। तो ये ट्रेन एक्चुअली साउथ की ट्रेन है। हालांकि पुरी से हम लोग आ रहे हैं, लेकिन पुरी के पीछे से भी लोग आ रहे हैं, वाईजैग से, हाँ, और विशाखापट्टनम से, उधर चेन्नई से, कोयम्बतूर से ट्रेन बदल बदल के लोग घर की ओर बढ़ रहे हैं, होली मनाना चाहते हैं घर। देखिए लंबा सफ़र कैसे तय करके आ रहे हैं ये। मेरी तो 5-7 घंटे की जर्नी में हालत ख़राब हो गई। अभी तो सुबह 9 बजे तक, 10 बजे तक, 10:30 बजे तक रहना है इस ट्रेन में, और ये लोग तो हज़ार किलोमीटर सफ़र करके आ रहे हैं पीछे से। जस्ट थिंक ओवर इट। देखिए किसी को कोई शिकायत नहीं है। नोबडी इज़ कंप्लेनिंग टू देमसेल्फ। कोई किसी से कंप्लेन नहीं कर रहा है, बट आई फील इट। मुझे लगा कि ये एक बार पहले भी मैं फंसा हूँ, आज से 10-12 साल पहले फंसा हूँ, जब मैं कोयम्बतूर जा रहा था। तब मैंने स्लीपर क्लास का टिकट लिया था और AC 2 टियर का टिकट लिया था। AC 2 टियर मेरा 1 वेटिंग में रह गया था और मुझे टिकट नहीं मिला था, तो मैंने स्लीपर क्लास में सफ़र किया था। मगर स्लीपर क्लास में भी मेरी स्थिति यही थी। आज मैंने जनरल बॉगी में, मैंने सोचा टिकट मेरा जनरल बॉगी का है, तो मैं क्यों बैठूँ AC में, या क्यों बैठूँ जाके स्लीपर क्लास में। मैं चलता हूँ, जनरल बॉगी का टिकट है तो जनरल बॉगी में चलूँगा, जनरल क्लास में चलूँगा। लेकिन आई फील वेरी बैड अबाउट दिस। You people are watching Bihar View. I am Vimal Chunni, and right now I am not complaining. I am requesting there should be many more bogies, many more trains for Patna, for Bihar. बहुत अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से लोग के लिए चले हैं लोग। तो पहला पड़ाव जो उनको को मिलेगा वो क्यूल में मिलेगा। क्यूल में उतरेंगे, क्यूल से उतर के कुछ लोग चले जाएंगे भागलपुर, बांका वगैरह वगैरह साइड में। और जिनको जाना है मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, बेतिया और उधर आरा, लेकिन हालांकि आरा के लोग नहीं मिले मुझे, ज़्यादातर लोग मुझे मिले मुजफ्फरपुर, वैशाली, हाजीपुर, बेतिया और आपको बांका, भागलपुर। तो इस जगह के लोग मिले। तो देयर शुड बी मैनी मोर ट्रेन्स। और अगर ट्रेन नहीं चला सकते तो जनरल बॉगी के बारे में सोचिए। वी हैव अ लॉट ऑफ
डिज़ाइनर NIT पास लोग हैं, अलग अलग तरह की ट्रेन के डब्बे डिज़ाइन कर रहे हैं। कुछ ऐसा डिज़ाइन करें ज़्यादा से ज़्यादा लोग सफ़र करें एक आराम से आराम को लेकर। बहुत ज़्यादा सामान किसी के पास भी नहीं है, एक छोटा छोटा पिट्ठू बैग्स है। और देखिए कोई पुलिस वाला नहीं है, कोई TT नहीं है। इस तरह के क्राउड में लोग कितना मतलब आपस में किस तरह से मेल जोल से जा रहे हैं। TT नहीं चाहिए है, TT नहीं चाहिए। देख जिसको जहाँ जगह मिल रही है वहाँ बैठ गया है। पकड़ का पैसा फाइन पड़ता है। और लोग एक दूसरे के लिए मतलब कि ये शिकायत नहीं है, किसी का कंधा किसी के जान पे है, अंदर भी सोए है। अच्छा अच्छा देखिए कैसा हालत है ये लोग का। हालत है देखिए, खाना भी नहीं आ रहा है भैया, इसलिए मिल रहा है। कितना भीड़ के वजह से खाना भी नहीं खाने हो रहा है। खाना पानी टॉयलेट कुछ नहीं जा सकते हैं आप, बाथरूम नहीं जा सकते हैं आप, कुछ खरीद नहीं सकते हैं, कुछ पी नहीं सकते हैं। मतलब एकदम आप 24 घंटे के लिए आप एकदम जैसे किसी बंकर में चले जाते हैं ना लोग, युद्ध हो और बाहर फौजी खड़े हों, दूसरी दुश्मन की सेना हो और आप जा नहीं सकते, आप बाथरूम तक नहीं जा सकते हैं। और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। ये सब देखिए, सब ट्रेन कोई एक्शन नहीं रहता है। ये सब देखिए कितना भीड़ है। देखिए ये सब नीतीश अपने बिहार का सरकार को बोलिए, ये सब सरकार बोल ली जो है ना, CM साहब जो है ना पैसा के मानी में रहता है। पब्लिक बिहार को क्या देखेगा, बिहारी है बोली वोट मांगेगा। बीजेपी का नेता सब ऐसा। कोई अपशब्द मत बोलिएगा क्योंकि एयर पे जाएगा, अपशब्द नहीं देना है, सिर्फ गाली वाली नहीं देना है। गाली नहीं देना। हाँ देखिए यहाँ सब लोग एंकर हैं, सब लोग एंकर हैं और आज तक और स्टार से कम के एंकर नहीं है ये लोग हैं। और सब अपना दर्द जो है बयां कर रहे हैं, लेकिन किसी को दर्द नहीं है। दे आर नॉट फीलिंग, मतलब वो बहुत ज़्यादा, मुझे ही लग रहा है, ये फील मुझे हो रहा है कि मेरे भाई लोग, छोटे भाई लोग जा रहे हैं, मैं भी जा रहा हूँ और उनको अगर पेशाब आ जाए तो पेशाब नहीं करने जा सकते हैं। भूख लगी हो कुछ खा नहीं सकते हैं, कोई चाय वाला नहीं आ सकता है। एक लड़की आ रही है। देखिए ये कैसा है कि एकदम हिलना मत। तो ये है देखिए कैसे एक महिला देखिए इस भीड़ में जाने का कोशिश कर रही है और कितना स्ट्रगल कर रही है वो। और सबने जगह दिया है। देखिए ये है एक व्यवहार, किसी ने ऐसा नहीं किया कि रास्ता नहीं दिया, सबने रास्ता दिया। क्या सबने सहयोग किया एक दूसरे को, एक टीम की तरह है। कोई किसी को नहीं जानता यहाँ, लेकिन सब एक दूसरे के साथ ऐसे चल रहे जैसे हम लोग कोई युद्ध लड़ने जा रहे हैं कहीं, या युद्ध जीत कर आ रहे हैं कहीं से। क्या लेकिन ये ट्रेन में जीत के आ रहे हैं, ट्रेन में हो गया है। हिंदी फिल्मों में, अंग्रेजी फिल्मों में देखते हैं कि वर्ल्ड वॉर 1 में 2 में वॉर खत्म होने के बाद फौज ऐसे ही वापस आती थी। सो ये है जंग जीतने के बाद है? एक जंग जीतने के बाद अपने जंग जीतने के बाद मैं आरा से हूँ। आरा से हैं आप? जी। अरे अच्छा, चलिए भोजपुर का कोई मिला नहीं था आरा से। तो आप कहाँ से आ रहे हैं? मैं खुर्दा रोड से हैं? खुर्दा से खुर्दा से आ रहे हैं। वहाँ काम करते हैं, पढ़ते हैं? नहीं, मैं एक्चुअली भैया के पास आया था। भैया के पास आया था घूमने के लिए। अच्छा। व्हाट्सएप कर दीजिए हम पर। हैं? व्हाट्सएप कर दीजिए व्हाट्सएप व्यू है यूट्यूब चैनल, हम डालेंगे उसमें न्यूज यार, तो उसको और मेरा नाम विमल चुन्नी है। हाँ, बिहार व्यू।
बिमल चुन्नी हाँ बिमल चुन्नी। आपका नाम हुआ और चैनल का चैनल का नाम हुआ बिहार व्यू, यार सर मारता सर BIHAR बिहार VIEW व्यू। सब लिख लेना सर ला वाला। तो ये है, कैसे हैं? कैसे ठीक है हाँ सर जी बहुत भी रहा हो गया आप फैमिली लोग मुबारक। बैठ जाइए ना, बैठ जाइए ना। सर जी दर्द कर रहा है पैर 2 मिनट, पैर दर्द कर रहा है 1 मिनट के लिए बैठिए ना। अच्छा आपको कैसा फील हो रहा है वैसे फील होना यही पर छिपल लोटा पर आजा तो बसल जाओ अभी तनका तेरे एगो और स्टेशन और जतई ना